ये है ब्लैक हेरर, जिसे दुनिया के सबसे खतरनाक शिकारी जानवरों में से एक माना जाता है और ये शिकार करने के लिए अपनी चोंच का नहीं बल्कि अपने पंखों का इस्तेमाल करता है। चोंच तो बस शिकार को पकड़ने के काम आती है और ये ब्लैक हेरर सिर्फ दिन के टाइम ही शिकार करना पसंद करते हैं और ये जिस मछली का शिकार करते हैं वो दिन के टाइम बहुत ही कम बाहर निकलती है और इसीलिए ब्लैक हेरर अपने शिकार को दिन के टाइम पानी से बाहर निकालने के लिए अपने पंखों को फैलाकर कुछ इस तरह से पानी के ऊपर बैठे रहते हैं और ऐसा करने से मछलियों को लगता है कि रात हो गई है और जैसे ही मछलियां पानी से बाहर निकलती है तो ये ब्लैक हेरर उसे एक झटके में दबोच लेता है।